हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सबको रीता रियल ब्लॉग पे बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज ना मैं कुछ काम करते हुए दिखाई नहीं देंगे। आज मैं आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ मैं किस तरह अपने बाल में सुखाती हूँ। और जैसे मैं पिछले ना 2-3 वीडियो इसे पोस्ट की थी, तभी ना एक फ्रेंड ने मुझे कमेंट किया। उनको ना मैं किस तरह अपने बाल में सुखाती हूँ, उनको ओरिजिनल आवाज़ सुनना है और उनको देखना है मैं किस तरह अपने बाल में सुखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है ना सुबह के टाइम है और मैं नहा के आ गई और मैंने सोचा आज उसी का ऊपर ही एक ब्लॉग बना देते, क्योंकि उनको ये भी कहना था मैं सिर्फ जो जिस तरह मैं बाल सुखाती हूँ ना उसी का ऊपर ही उनको मतलब एक ब्लॉग मतलब बनाना है, उनको देखना है। तो मैंने सोचा आज बना देते। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं ना इसी तरह मैं अपने बाल में सुखाती हूँ। जैसे मैं नहा के आती हूँ ना तो थोड़ी देर मैं टवल बांध के रखती हूँ और उसके बाद मैं ऐसे अच्छे से झटक झटक के मैं अपने बाल में सुखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरे ब्लॉग आप लोग को पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और ढेर सारे प्यार दीजिए और मन चाहे तो वीडियो को शेयर भी कीजिए। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं ना इसी तरह मैं सुखाती हूँ। जैसे एक टवल लेती हूँ, जो टवल मैं बांध के रखती हूँ उसी से ही मतलब मैं अच्छे से पोंछती हूँ अपने सर, और सूख भी जाता है। मेरे पास ना फ्रेंड्स जो मशीन वगैरह रहता है वो नहीं है, मैं अपने बाल में ऐसे ही सुखाती हूँ। और मेरे ना सुबह सब काम हो गया था तो मैंने सोचा इसी के ऊपर ही मुझे ब्लॉग बनाना है और मैंने सब काम कर लिया। और मैं आप लोग के साथ जो शेयर कर रही हूँ ना, ये ओरिजिनल मतलब आवाज़ ही मैंने शेयर कर रही हूँ। मैंने कुछ म्यूट नहीं की, जो बाल सुखाते वक्त झटकती हूँ ना वो भी साउंड है। तो बस मेरे बाल में ऐसे ही सुखाती हूँ। और आगे फ्रेंड्स देखिए इसी तरह मैं किस तरह मैं अपने बाल को देखिए सुखा रही हूँ।